Hello guys, welcome back to my channel. कैसे बोल रहे हो जैसे पंखी नीचे हाँ वो तो नीचे साथ में कट बोल रही Hello guys, welcome back to our channel. और 2,000 years later. we are NXT. And आज हम फूड चैलेंज करने वाले हैं. और इस फूड चैलेंज में हमें कोई नॉइस नहीं करनी है और उस फूड को खाना भी है. First and खाएगा. हम देखेंगे. तो हमारे पहले कंटेस्टेंट है. यस गो. पहली बार सुना है ना. मैंने भी. And चलिए स्टार्ट करें. क्या है अब क्या खाना चाहेंगे? ये समोसे खाओ. Let's जो आपकी मर्जी. मोमोज खाना है, Without मोमोज noise. खाओ. Eat एक anything. चटनी. Without noise. and is going for Having samosa. गाइस समोसा. आप चुप रहो. Let's go. चुप रहना जरूरी नहीं है वैसे. अबे हाँ, आवाज कैसे आएगी फिर इसकी? अरे बोल तो सकते हो. चुप रहो. चलो. अबे क्या है? अरे करते भाई, ये चीटिंग होती है. आवाज आ रही है. चीटिंग किया भाई. भाई आई नीड जस्टिस भाई. कोई दूसरा. नहीं मेरी वजह. Another chance. Struggling so hard. Panic mode on. इजी. मुंह से भी आवाज नहीं आनी चाहिए. And the winner is. And who is next? Jack. Let's go. Let's go. Jack in the box. I'm in the house. Welcome, Jack. Second contestant. Let's go. So you have to choose the food. मेरा नाम तो सबको पता ही है. भाई जैक. Famous है भाई. Oh, it's okay, Who is it's okay. famous? Let's go. Let's Yes, go. yes. Choose one. आप क्या खाने वाले? So can you do? आप कर दो. No. अगर कुरकुरे खाओगे तो ज़्यादा चैलेंजिंग होगा. कोल्ड ड्रिंक में भी सकते हो. हाँ, कोल्ड ड्रिंक भी पी सकते But अगर आवाज आए. बट आवाज नहीं आनी चाहिए. भाई और मुश्किल कर दिया. ये तो उठाते हैं. Second chance. नहीं ऐसे नहीं होता भाई. एंड को भी मिलाते हैं. Okay. यार. टेक इट इजी. आराम से चूज कर एंड फिर करेंगे. Wait. No. चूज ही गलत है. आ गई आवाज. आगे शेट. कौन आ रहा है? वेलकम केविन. चलो लेट्स गो. क्या खाना चाहिए गाइस? ये जो आपको अच्छा लगे. पीना चाहिए अब. हाँ, ठीक बहुत है, खा आप चुके बोल रहे हो. हो इसलिए. लेट्स गो. एक मिनट. लेट्स गो. Let's go. इसकी आवाज आ रही है. भाई ऑडियंस को दिखाओ भाई, ऐसे नहीं होता. कितनी जल्दी पैर मार रही है इसका. मैं कहूँगा Literally. भाई यहाँ से आवाज आएगी. So guys, अब next है शिंजू. Let's go. Bro, you should try momos. Oh, momos भी था. देखा ही नहीं मैंने. Okay, you should try. We should try to fly. जंजीर लगी हुई है. यार कैंसिल हो गया. मोमोज का. यार this is so difficult यार. इनका भी गला घुमा रखा है. लिटरली गला घुमा रखा है. ये तो पहले ही साउंड कर देगा. वो खुलेगी. ये तो रिस्क है. यार इसमें हो सकता है खुला हुआ है वैसे. नहीं इतना नहीं खुला. इतना सही आवाज नहीं आई उसकी. नहीं यार ये बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है. चलो समोसा खा लूं क्या ऐसे? नहीं
जो भी पैक है उनमें से कुछ खाओ। ऐसे तो कोई खा ही नहीं पाएगा। अब पैकिंग है ना। ये मैं खा सकता हूँ ऐसा ना। अरे वापस लगा, अरे मैंने तो अनलॉक कर दिया। अनलॉक कर दिया कुछ नहीं। आपकी चांस चली गई। आई ना बस। चुप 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 चुप। थोड़ी दूर से सुनो गाइस। लेट्स इग्नोर। ये और शांति किसने कर दी? अरे जल्दी करो 2x 2x। 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. One eternity later. He's taking so much time. Yeah bro. No. We have so much work. Bro, carry on. Too much late. No, क्या ही detect होगा? no. क्या भी डिटेक्ट होगा? नहीं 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 इतना तो नहीं होता। Yeah, it's so लिटरली स्क्विड गेम Out, भाई आपके पास 5 सेकंड का टाइमर है। 1 Yeah. 2 3 4 5 नहीं होता। No. Oh, 1000 years later. So I'm done now. Yeah. No, you need to can drink. drink. कैसा है टेस्ट? आवाज नहीं करना। पहली बार खाया? Done. पहली बार खाया। पिया है भाई। इसको खाते कैसे? So I'm done. जानवी को पूछा से इसको पानी को ना से क्या बोला तूने? लिटरली भाई मतलब मैं डालूं भाई, आ जाओ कोई नेक्स्ट। So welcome Sean. Let's go. Sean will be gone. कुछ भी पैकिंग खा सकते हैं। Yes. Yes. आप चटनी खाओगे? इतने खाने में से आप चटनी खाओगे? Bro is unique. चटनी तो Unique is bro. चटनी पगलू। इसको खा के क्या ये चीटिंग थी। ये मैं नहीं खेल रहा। डिस्क्वालीफाई। मैं मम्मी को ला रहा हूँ। अब आगे चलते हैं राउंड 2।